So, good morning class. Once again, we are here to discuss the technical communication aspects. And in the previous semester, I discussed about the fundamentals of technical communication. And in that, I described what is the distinction between the general communication and the technical communication. A quick review about the previous topic, that technical communication is a communication that takes place for a specialized field of study, for a specific purpose and for a specific audience. And the general communication was very informal and it was for the general purpose and the general audience. And we also saw the objective of the technical communication. The objective was to inform the audience or the reader. The objective was to instruct the audience or the reader. And the third objective was to persuade the audience or the reader. Now in this lecture too, we are going to see what are the dimensions of communication in a broader perspective. When we talk about communication, the first dimension is there has to be some verbal cues, means verbal communication or the written communication that we talk about. So verbal cues are related to the language aspect of the communication. Sometimes we use the spoken words, sometimes we use the written words and sentences. So what are the verbal cues of that particular communication? The first dimension is the verbal cues. Like in telephonic conversation, we are mostly on the verbal communication, oral communication format. When you present report or when you give abstract or when you write thesis, that is the written communication of the verbal cues. Now, the second dimension is non-verbal cues. When we communicate with a person, what is the non-verbal cue? Non-verbal cue includes the body language, the facial expressions, the way we use our hand movements, our facial expressions, or sometimes it also includes the spatial distance between the two persons. So non-verbal cues is the second dimension of the communication. And non-verbal cue plays a very important role, and it has to be in the supplementary role. Suppose we are appreciating a person, so my facial expression should also be like that. It should be displaying the positive aspect, energizing aspect should be there. अब ऐसा नहीं है कि हम किसी को appreciate कर रहे हैं और shoulders गिरे हुए हैं, facial expression में तनाव है, तो that won't be able to communicate my right context. So the non-verbal cue is the second dimension of communication. The third dimension of the communication is use of audio video, and when we use audio video, it has to be either it is one way communication or two way communication. When we are giving PowerPoint presentation, it is a one way communication. Like this very particular example, I am taking the class, I am giving you this video lecture, so not in any way it is possible that you are going to interact with me. So my communication with you right now is one way communication. Only I am speaking and you are observing and you are watching whatever I am going to say. The fourth dimension of the communication is with the use of audio video. It has to be two way communication. Means whatever the speaker is saying, the audience is listening and the audience has also the opportunity to question or ask for the clarification. So simultaneously there can be a two-way communication. So this is the fourth dimension of communication. In two-way communication, the interaction between the audience and the speaker should be very interesting. And it is the responsibility of the speaker to assess the nature and interest of the audience, so that he can adjust, make a necessary adjustment to make the presentation very effective and interesting. So that was the four dimension of the communication. Now, since we are studying the technical communication, so how these technical documents are made, how these technical communication is made possible, I have given you several examples, like PowerPoint presentation, like user manual, like writing thesis, like writing proposal.
So what are the mechanism, what are the procedure, what are the norms, what are the regulations by which these technical documents are produced? So technical writing is a broad term that encompasses different types of technical documents for a specific purpose in the various fields like business, like science, like engineering, like industry, like construction, and number of fields can be there. So उस specific area of interest के लिए, specific purpose के लिए जो हम technical communication का document prepare करते हैं, the way it is prepared, the way it is classified, उनका वर्गीकरण जैसे हम लोग करते हैं, उसी चीज़ को हम लोग ने नाम दिया है technical writing, how the technical documents are produced. And when I say how the technical documents are produced, तो technical writing करते समय हमको कुछ चीज़ों का ध्यान देना पड़ेगा. So there are three main aspects. The first aspect is the content. Whatever the material, whatever the information I am going to produce in that particular document, it has to be qualitative. जो सूचना हम उसमें दे रहे हैं, जो information हम share करने जा रहे हैं reader के साथ या audience के साथ, वो information factual होना चाहिए, सतही नहीं होना चाहिए, hypothetical नहीं होना चाहिए. और जो information हम लोग उसमें दे रहे हैं, that the source of the information should be credible, विश्वसनीय source हो. The document should be prepared in such a way that the reader should be able to read it properly, to understand it properly. Information should be clear and it should be of original in nature. Plagiarism नहीं होना चाहिए कि हम Google पे गए और किसी और के document को copy paste करके अपना बना के पेश कर दिया. So the very first aspect of writing a technical document is content should be very qualitative, of good information, factual, better able to understand, readability होना चाहिए, और जिसके लिए intended है वो document उसके लिए useful होना चाहिए वो document. Next aspect is presentation technique. How this document is going to be produced before the reader or the audience. तो जो ideas हम उसमें include कर रहे हैं technical document में, वो logical sequence में होना चाहिए. Means the ideas should be connected to one another. और ideas जो हम present कर रहे हैं वो concise हो, बहुत ज़्यादा unuseful information उसमें डाल करके उसको complicated करने की ज़रूरत नहीं है. So the presentation of the technical document should be concise, it should be logical, and it should be objective in nature. And when I say objective in nature, मतलब किसी के साथ उसमें partiality या भेदभाव जैसा नहीं होना चाहिए, और रैशनल तरीके से इंफॉर्मेशन को प्रेजेंट करना है, अपने नज़रिए अपने पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं करना है. एंड इट विल बी वेरी यूजफुल इफ़ वी आर गोइंग टू यूज़ ऑडियो विजुअल एड. इससे डॉक्यूमेंट हमारा इंटरेस्टिंग हो जाएगा, उसमें अगर हम डायग्राम्स को डालें, उसमें अगर हम लोग इलस्ट्रेशंस को डालें, तो ऑडियंस की इंटरेस्ट उस डॉक्यूमेंट के प्रति बढ़ेगी, रीडर्स का इंटरेस्ट बढ़ेगा, और वो प्रेजेंटेशन या वो टेक्निकल राइटिंग इफेक्टिव माना जाएगा. Third aspect that is important is language skill. The language should be such that it should be easily understandable by the reader. There should not be any grammatical error, there should not be any punctuation related error. Whatever I mean to present before the reader or the audience must be able to understand in exactly the same way. There should not be spelling mistakes, there should not be errors in the in terms of grammar, like subject verb agreement, like use of tenses. No complicated words should be used, easy to understand vocabulary should be there, and the content should be arranged in hierarchy, in headings and subheadings and all that, and up to the extent possible it should be in active voice, so that the audience feels connected with my particular technical document, whether it is a report or PPT presentation or abstract or proposal, whatever it may be. So the three things that we need to consider is content, it should be appropriate, presentation style to make it interesting, and language skill to make it easily understandable by the intended audience or the reader. Moving on, so let's see what are the various types of technical writing. You might have studied, you might have gone through, you might have heard about the reports. So what is a report basically? Report is basically a technical document that is presented in a very organized manner.
The information is presented in a very organized and prescribed manner, and the information that is presented is based on certain research. For example, after doing the research in the market, for example, if a sales executive is doing research, what is the sales percentage of Coca-Cola in Gorakhpur region? So what that sales representative will do, he will collect the responses from the public, from the retailers and all that, and on the basis of his research, he will be presenting certain facts that whether or not the particular product is being able to sold in that region or not. So reports are generally the specialized information presented in an organized manner, and there are various types of reports like business and sales report, like academic project reports, like case study report. A student might be going on the summer training, and after going to the summer training, they make a report to what was the topic of their summer training project, what have they learned, what methodology was used, and they are presenting in a brief summary format. So it can be of anything. It can be of business and sales report, it can be case study, it can be academic, it can be from the medical field, and number of reports can be presented. Second technical document is presentation. Presentation is nothing but sharing of information before a large audience. Whatever information I have, I usually present it either in oral format or in the written format using PPT to the audience. And the presentation can be regarding motivational skill, the presentation can be regarding the application of certain machinery in a particular field of study. The presentation might be to share information about the latest development in science and technology and all that. So presentations are generally made by using like the softwares like PowerPoint, using graphical aids, flip charts are there, tables are there, bar graphs are there, so that the audience is able to understand the nuances of my information. The information in the slide should be very concise, it should not be cluttered. We are not going to make it confusing by incorporating unwanted information in that. The font size and the font type should be such that it should be easily readable. And each slide should have a heading and title so that what information I am going to share, us heading ke madhyam se humko pata chal jaye. Okay? Third technical document is the user manual. On my very first lecture, I have described whenever we buy a particular gadget like mobile, whenever we buy a refrigerator or whenever we buy a washing machine, it is being provided with a document with instructions. जिससे हमको पता चलता है कि उस मशीन को, उस मोबाइल को, उस गैजेट को कैसे यूज़ करना है. तो यूजर मैनुअल्स आर द सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस और एक्सप्लेनेशन रिटन टू हेल्प द रीडर टू अंडरस्टैंड द सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन और टू अंडरस्टैंड द ऑपरेशंस ऑफ दैट पर्टिकुलर मशीन. द इम्पॉर्टेंट क्राइटेरिया ऑफ प्रॉपरली रिटन यूजर मैनुअल इज दैट द लैंग्वेज शुड बी सिंपल बिकॉज द प्रोडक्ट इज गोइंग टू बी यूज बाई द जनरल पब्लिक. सो जो उसमें लैंग्वेज हो, जो उसमें डायग्राम्स हों, वो इस तरीके से हों ताकि उसको पढ़ करके आसानी से उस चीज़ को इम्प्लीमेंट और यूज़ करने में हमको सहूलियत मिले. नेक्स्ट डॉक्यूमेंट इज एग्जीक्यूटिव समरीज. एग्जीक्यूटिव समरी इज अ काइंड ऑफ रिपोर्ट. फॉर एग्जाम्पल, इफ आई एम रीजनल मैनेजर ऑफ अ पर्टिकुलर कंपनी, तो मेरे अंडर में 3-4 ऐसे एग्जीक्यूटिव्स होंगे. सपोज आई एम टॉकिंग अबाउट गोरखपुर रीजन, तो गोरखपुर रीजन में हमारे अंदर में मान लीजिए 4 एग्जीक्यूटिव्स हैं जो गोरखपुर के 4 क्षेत्रों में काम करते हैं. और मैंने उनसे बोला कि आप अपने अपने क्षेत्र में जो प्रोडक्ट है हमारा, उसका क्या सेल्स फिगर आ रहा है, उसकी क्या परफॉर्मेंस है, उसके बारे में रिपोर्ट बना के दीजिए. तो व्हाट विल हैपन, आई विल गेट 4 रिपोर्ट्स फ्रॉम 4 एग्जीक्यूटिव्स. तो या तो हम उन चारों रिपोर्ट्स को क्या करेंगे, डिटेल में पढ़ेंगे. अगर एक रिपोर्ट हमारा 50 पन्ने का है तो 4 रिपोर्ट्स यानी 200 पेजेस हमको पढ़ना पड़ेगा, एंड बीइंग बिजी मेरे पास उतना टाइम नहीं होगा. तो मैं क्या करूँगा, अपने असिस्टेंट को बोलूँगा या उनसे बोलूँगा कि आप अपने रिपोर्ट का एक समरी फॉर्मेट में बना के दीजिए. तो रिपोर्ट नंबर 1 का समरी मेरे पास आ जाएगा, मेन इन्फॉर्मेशन और फाइंडिंग्स आ जाएगा. रिपोर्ट नंबर 2 का मेन इन्फॉर्मेशन और फाइंडिंग्स आ जाएगा. रिपोर्ट नंबर 3 का आ जाएगा. तो हमको जो हमारे काम की चीज़ें हैं, उन 4 रिपोर्ट्स का हमको क्या मिल गया, एक डॉक्यूमेंट में समरी फॉर्मेट में मिल गया.
तो एग्जीक्यूटिव समरी इज नथिंग बट द समरी ऑफ एन नंबर ऑफ रिपोर्ट्स प्रोड्यूस्ड टुगेदर. तो एग्जीक्यूटिव समरी इज एन इंपॉर्टेंट कम्युनिकेशन टूल यूज बाई एकेडमिशियंस एंड बिजनेस पीपल. ठीक है, ए गुड समरी शुड बी प्रेजेंटेड इन द ऑर्डर गिवन बिलो, लाइक किस सब्जेक्ट पे है, मेथड ऑफ एनालिसिस क्या, किस मेथडोलॉजी का इस्तेमाल करके हमने ये फाइंडिंग्स लिया है और हमारे इस फाइंडिंग्स का क्या रिजल्ट आया है और क्या रिकमेंडेशन या क्या कंक्लूजन होने जा रहे हैं. ठीक है, नेक्स्ट टेक्निकल डॉक्यूमेंट इज एब्स्ट्रैक्ट. एब्स्ट्रैक्ट का मतलब हो गया कि सारांश टाइप की चीज. हम रिसर्च पेपर लिखते हैं, रिसर्च पेपर लिखने में हमारे पास 50 पन्ने का रिसर्च पेपर होगा, थीसिस लिखते हैं तो वो 250 पेज का होगा. तो मेन डॉक्यूमेंट्स को प्रोड्यूस करने से पहले हम क्या करते हैं कि हमारा उस एरिया ऑफ स्टडी क्या है और हम क्या चीज़ फिगर आउट करने की कोशिश कर रहे हैं, हमारा मेथोडोलॉजी क्या होगा, इसको संक्षिप्त तरीके से एक डॉक्यूमेंट में प्रोड्यूस करके हम अपने बॉस को या अपने कंसर्न पर्सन को देंगे. तो ये जो हमने ब्रीफ डॉक्यूमेंट बनाया अपने ब्रॉडर स्टडी का, उसको ही हम क्या बोलते हैं, एब्स्ट्रैक्ट बोलते हैं. तो एब्स्ट्रैक्ट इज ए कंसाइज एंड ब्रीफ गाइड ऑफ अ रिपोर्ट दैट समराइजेज द होल रिपोर्ट विच इज मेनली एड्रेस टू द टेक्निकल रीडर्स. अब एब्स्ट्रैक्ट दो तरीके का हो सकता है. एक एब्स्ट्रैक्ट ऐसा हो गया कि हमने जो मेन हमारे हेडिंग्स होंगे, मेन जो हमारे टॉपिक्स को स्टडी करने वाले होंगे, उनका हम लिस्टिंग बना करके दे दें कि हमको ये चीज़ करना है. उसको डिटेल में एक्सप्लेन नहीं करेंगे, बस मेन पॉइंट्स बना के दे दिए. सो दैट विल बी कॉल्ड अ डिस्क्रिप्टिव एब्स्ट्रैक्ट. दूसरा, ये एब्स्ट्रैक्ट हम प्रोड्यूस करें कि हमारा ये इंफॉर्मेशन होने जा रहा होगा. उन इंफॉर्मेशन को हम बेसिकली मेन इंफॉर्मेशन को एक पैराग्राफ के फॉर्म में या दो पैराग्राफ के फॉर्म में हम प्रेजेंट करते हैं. तो एब्स्ट्रैक्ट कैन बी ऑफ टू टाइप्स, वन इन द लिस्टिंग फॉर्मेट दैट इज डिस्क्रिप्टिव एब्स्ट्रैक्ट एंड द अदर इन विच वी आर स्लाइटली गोइंग टू प्रोवाइड द इंफॉर्मेशन इन डिटेल एंड दैट विल बी इंफॉर्मेटिव एब्स्ट्रैक्ट. रिकमेंडेशन कंक्लूजन वगैरह उसमें होंगे. स्पेक शीट एक ऐसा टेक्निकल डॉक्यूमेंट है जो बेसिकली कंस्ट्रक्शन और मैन्युफैक्चरिंग प्रोफेशनल्स ज़्यादा यूज करते हैं, क्योंकि इस डॉक्यूमेंट में इंफॉर्मेशन शीट होता है जो कि ये बताता है कि हमारा कंस्ट्रक्शन और मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस कैसा होना, किन किन चरणों से होकर के हमारा ये कंस्ट्रक्शन होना है या किन किन चरणों से होकर के हमको ये पर्टिकुलर प्रोडक्ट बनाना है. ठीक है, तो स्पेक शीट्स आर द डॉक्यूमेंट widely used in mechanical instrumentation, architecture, production and manufacturing industries. और ये स्पेक्शीट बना करके जो इंजीनियर्स होते हैं, जो टेक्निकल एक्सपर्ट होते हैं, वो अपने कॉन्ट्रैक्टर्स को दे देते हैं, अपने सुपरवाइजर्स को दे देते हैं और वो कॉन्ट्रैक्टर या सुपरवाइजर उस फ्लो चार्ट के मदद से उस प्रोसेस को फॉलो करते हुए उस मैन्युफैक्चरिंग प्रोडक्ट को बनाएगा या उस प्रोसेस को कंप्लीट कराने की कोशिश करेगा कि हम उसी चरण से चरणबद्ध तरीके से आगे चल रहे हैं कि नहीं. ये उसके लिए गाइड का काम करेगा. प्रपोजल एक ऐसा टेक्निकल डॉक्यूमेंट है जो कि हमको बताता है कि आप हमारे प्रोडक्ट को क्यों खरीदें, आप हमारे इंफॉर्मेशन से क्यों लाभान्वित होंगे, कैसे लाभान्वित होंगे. तो प्रपोजल्स आर द परसुएसिव डॉक्यूमेंट्स. फॉर एग्जाम्पल, जैसे हम लोग अभी एजुकेशनल इंस्टीट्यूट में, तो बहुत सारे ऐसे कंपनीज आती हैं जो अपना डॉक्यूमेंट्स हमको भेजती हैं कि हम आपके स्टूडेंट्स को जावा पे ट्रेनिंग कराएंगे, हम आपके स्टूडेंट को ऑटोकैड पे ट्रेनिंग कराएंगे और हमारे ऑटोकैड की ट्रेनिंग को करने के लिए ये रिक्वायरमेंट होगी. हमारे ऑटोकैड का ट्रेनिंग आप अगर बच्चों को कराएंगे तो आपके बच्चों को क्या लाभ होगा, उनसे उनको क्या प्रोस्पेक्टिव करियर में उनको क्या एडवांटेज मिलने वाला होगा. तो ये जो डॉक्यूमेंट है वो कोशिश कर रहा है मुझे या हमारे इंस्टीट्यूट को कन्विंस करने की कोशिश कर रहा है कि हम उनके प्रोडक्ट को, उनके ट्रेनिंग को क्यों अडॉप्ट करें. तो इसी चीज़ को हम लोग क्या बोलते हैं, प्रपोजल बोलते हैं, क्योंकि वो प्रपोज कर रहा है, सुझाव दे रहा है और कन्विंस करने की कोशिश कर रहा है वो अपने डॉक्यूमेंट के माध्यम से कि हम उनके सर्विसेज को क्यों हायर करें. फाइन, नेक्स्ट टेक्निकल डॉक्यूमेंट इज द एम्प्लॉयमेंट डॉक्यूमेंट. एम्प्लॉयमेंट डॉक्यूमेंट का मतलब हो गया ऐसा डॉक्यूमेंट जो रोजगार से रिलेटेड हो. और ये बहुत ही आसान है समझने के लिए. अब हम किसी कंपनी में काम कर रहे हैं तो हम वहाँ पे अपना एक रेज्यूमे डालते हैं कि हमारा ये नाम है, हमने ये क्वालिफिकेशन है, हमने यहाँ ऐसे काम किया है, मेरा ये एरिया ऑफ इंटरेस्ट है. तो रेज्यूमे इज वन एम्प्लॉयमेंट एग्जांपल ऑफ एम्प्लॉयमेंट डॉक्यूमेंट. फिर हमने अप्लाई कर दिया तो हम उनको एक लेटर देते हैं, फॉलो अप लेटर देते हैं कि आई हैव अप्लाइड इन योर कंपनी, सो व्हेन एंड वेयर आई शुड बी एबल टू बी इंटरव्यूड. तो फॉलो अप लेटर,
ठीक है, हमारा सिलेक्शन हो जाएगा तो हमको क्या मिलेगा, हमको अपॉइंटमेंट लेटर मिलेगा कि आपको हमारी कंपनी में इस पद पे इस तनख्वाह पे आपको अपॉइंट किया जा रहा है, आपका ये टर्म्स एंड कंडीशन होगा। सो अपॉइंटमेंट लेटर इज अनदर एग्जांपल ऑफ एम्प्लॉयमेंट डॉक्यूमेंट। हमने कंपनी को छोड़ने का फैसला कर लिया तो हम कंपनी को एक डॉक्यूमेंट देंगे कि मैं अपने व्यक्तिगत कारणों से आपके यहाँ आई एम नॉट एबल टू कंटिन्यू माई सर्विसेज विथ योर ऑर्गेनाइजेशन, दैट इज कॉल्ड रेजिग्नेशन लेटर। सो रेज्यूमे, फॉलो अप लेटर, एप्लीकेशन लेटर, अपॉइंटमेंट लेटर, रेजिग्नेशन लेटर, रिकमेंडेशन लेटर, प्रमोशन लेटर, दे आर ऑल द एग्जाम्पल ऑफ एम्प्लॉयमेंट डॉक्यूमेंट्स। सो एम्प्लॉयमेंट डॉक्यूमेंट्स आर अ टेक्निकल डॉक्यूमेंट रिलेटेड विद द एम्प्लॉयमेंट्स। एंड वाट आर द बेसिक एसेंशियल रिक्वायरमेंट, कि जो एम्प्लॉयमेंट डॉक्यूमेंट होते हैं उसमें बेसिक इन्फॉर्मेशन होते हैं, जैसे आइडेंटिफिकेशन क्या है, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या है, वर्क एक्सपीरियंस क्या है, एक्सपीरियंस क्या है। यदि रेजिग्नेशन हम दे रहे हैं तो हमारा उसमें what are the reason for my services to be discontinued and all that, ठीक है, और सब हेडिंग्स वगैरह भी उसमें हम डाल सकते हैं जब अगर हम रेज्यूमे की बनाने की बात करते हैं। तो आपने देखा होगा, आपने अगर CV बनाया होगा तो ऊपर में आप क्या लिखते हैं, करिकुलम वाइटे, करियर ऑब्जेक्टिव, पर्सनल इन्फॉर्मेशन, एजुकेशनल डिटेल्स, प्रोजेक्ट अंडरटेकन, ठीक है, को करिकुलर एक्टिविटीज़, एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़, वर्क एक्सपीरियंस, तो वेरियस सब हेडिंग्स में हम अपने इन्फॉर्मेशन को कैटेगराइज करके प्रेजेंट करते हैं। Now, when I talk about the technical document, so I was saying that when we talk about the technical document, we have to produce that technical document, and we saw that how we are going to produce that technical document, that is technical writing. और बहुत सारे examples हमने देखे technical writing का। अब हम यहाँ पर ये बात करने जा रहे हैं कि technical writing exactly होता क्या है। तो टेक्निकल राइटिंग इज़ बेसिकली एन अरेंजमेंट ऑफ वर्ड्स एंड फ्रेजेस टू मेक ए लॉजिकल मीनिंग। तो हम सेंटेंसेस का इस्तेमाल करते हैं। सेंटेंस इज अ ग्रुप ऑफ वर्ड्स दैट कंबाइंड टुगेदर मेक्स अ कंप्लीट सेंटेंस। फॉर एग्जांपल, जैसे अगर मैं बात करूँ गोज़ राम स्कूल, तो क्या कोई सेंस मिल रहा है इससे? नहीं मिल रहा है। ग्रुप ऑफ वर्ड्स तो है लेकिन वो आपस में को रिलेटेड नहीं है क्योंकि वो सीक्वेंस में नहीं है। तो सेंटेंस का प्रॉपर डेफिनेशन क्या होगा? सेंटेंस इज अ लॉजिकल अरेंजमेंट ऑफ वर्ड्स टू गिव कंप्लीट मीनिंग। तो राम गोज टू स्कूल अगर हमने बोला तो एक कंप्लीट मीनिंग निकल रहा है। तो व्हेन वी टॉक अबाउट सेंटेंस, तो सेंटेंस कैन बी डिवाइडेड इनटू टू पार्ट। पहला होगा वो सब्जेक्ट, यानी किसके बारे में बात कर रहे हैं। सब्जेक्ट इज अबाउट विच समथिंग इज सेड, रिटन एंड टॉक्ड अबाउट। एंड जो डिस्क्रिप्शन पार्ट होता है दैट इज कॉल्ड प्रेडिकेट। तो बेसिक्स है, यू माइट हैव गॉन थ्रू ये ग्रामर में आपने पढ़ा होगा। फिर आता है फ्रेज आता है। फ्रेज इज अ पार्ट ऑफ सेंटेंस दैट मेक्स इनकम्प्लीट सेंस। द चेन इज मेड ऑफ गोल्ड, द चेन इज मेड ऑफ गोल्ड। यदि मैं केवल ऑफ गोल्ड बोलूं तो सोने का मीनिंग तो निकल रहा लेकिन अधूरा मीनिंग निकल रहा। पूरा मीनिंग करने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा? पूरा सेंटेंस पढ़ना पड़ेगा। द चेन इज मेड ऑफ गोल्ड, चेन सोने का बना हुआ है। तो फ्रेज इज अ पार्ट ऑफ सेंटेंस दैट गिव्स इनकम्प्लीट मीनिंग। And what is clause? Clause is a part of sentence that gives complete information, complete meaning. Clause अपने आप में complete होता है क्योंकि clause में subject भी मिलेगा और predicate भी मिलेगा, fine? तो sentences कई तरह के होंगे। एक sentence तो आपने पढ़ा होगा, चार तरह का जो आपने पढ़ा होगा। The first one is called descriptive sentence या assertive sentence. To give information, it can be negative, it can be positive. Then imperative sentences, to give orders, express opinions and all that. Interrogative sentences, to ask questions. ठीक है, तो declarative हो गया, imperative हो गया और interrogative sentence. Fourth one is your exclamatory sentences, to express your feelings. Ah, I am in trouble. Wow, what a great 6 he has here. तो एक्सक्लेमेटरी सेंटेंसेस एक कैटेगरी ऑफ क्लासिफिकेशन सेंटेंस का ये हो गया। दूसरा, उनके स्ट्रक्चर्स उनके के माध्यम से हम क्लासिफाई कर सकते हैं। तो सेंटेंसेस कैन बी सिंपल। इन अ सिंपल सेंटेंस देयर इज ओनली वन क्लॉज, मेन क्लॉज, विजडम इज द गिफ्ट ऑफ हेवन। एक पार्ट है, किसी पे किसी की डिपेंडेंस नहीं। कंपाउंड सेंटेंस इज मेड अप ऑफ टू और मेन मेन क्लॉज। कंपाउंड सेंटेंस में दो या दो से ज़्यादा मेन क्लॉज होंगे और वो कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन से जुड़े होंगे। रवि इज अ गुड बॉय एंड ही लिव्स इन लखनऊ। रवि इज अ गुड बॉय एक सेंटेंस,
ही लिव्स इन लखनऊ. दूसरा सेंटेंस, ये दोनों एक दूसरे पर डिपेंडेंट नहीं है, आपस में कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन से जुड़े हुए हैं. गोल्ड इज एन एक्सपेंसिव मेटल बट मैनी पीपल स्टिल स्पेंड मनी इन बाइंग गोल्ड. दो अलग अलग सेंटेंस, मेन क्लॉज आपस में कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन बट से जुड़े हुए हैं. कॉम्प्लेक्स सेंटेंस में क्या होता है, कॉम्प्लेक्स सेंटेंस में एक मेन क्लॉज होगा और एक या एक से ज्यादा सबऑर्डिनेट क्लॉज हो सकते हैं. यानी एक डिपेंडेंट क्लॉज होगा, एक इंडिपेंडेंट क्लॉज होगा और ये सबऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन से जुड़ेंगे. Although I wish to participate in the event, I could not leave my home. तो I could not leave my home एक मेन सेंटेंस हो गया. इस पर डिपेंड कौन कर रहा है, Although I wish to participate in the event. हालांकि मैं इस इवेंट में पार्टिसिपेट करना चाहता था लेकिन मैं घर नहीं छोड़ पाया. सो सिंपल सेंटेंस वन मेन क्लॉज, कंपाउंड सेंटेंस दो या दो से अधिक मेन क्लॉज, इंडिपेंडेंट क्लॉज होंगे और कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन से जुड़े होंगे. और कॉम्प्लेक्स सेंटेंस में क्या होगा, एक मेन क्लॉज होगा और दो इस पर डिपेंड होने वाले सबऑर्डिनेटिंग क्लॉज होंगे. नाउ व्हाट आर द रिक्विजिट्स, एक बेसिक रिक्वायरमेंट क्या होगी सेंटेंस कंस्ट्रक्शन में. कोई भी सेंटेंस लिखते समय हमको इस बात का ध्यान देना चाहिए कि अंडरस्टैंडेबिलिटी हो, सिंप्लिसिटी हो, ज़्यादा जार्गन ना हो, ज़्यादा कॉम्प्लेक्स ना हो. क्योंकि कॉम्प्लेक्स सेंटेंस बहुत ज़्यादा होगा, कॉम्प्लेक्स मतलब उलझा हुआ, कैटेगरी वाले कॉम्प्लेक्स सेंटेंस की बात नहीं कर, जितना उलझा हुआ होगा उतना उसकी अंडरस्टैंडेबिलिटी पे फर्क पड़ जाएगा. तो अवॉइड ऑड सेंटेंस स्ट्रक्चर मींस द वर्ड्स शुड बी इन लॉजिकल सीक्वेंस, लॉजिकल मैनर अरेंज हो. चूज द वर्ड्स अप्रोप्रिएटली, द काइंड ऑफ वर्ड्स दैट आई एम गोइंग टू यूज शुड बी बेस्ड ऑन द कंटेक्स्ट एंड द सिचुएशन एंड द पर्पस ऑफ दैट पर्टिकुलर डॉक्यूमेंट. तो चूज द अप्रोप्रिएट वर्ड्स. अवॉइड सर्किटस एक्सप्रेशंस, बहुत ही जटिल एक्सप्रेशंस का इस्तेमाल ना करें. बिकॉज बाय द एंड ऑफ द डे इफेक्टिवनेस ऑफ द डॉक्यूमेंट डिपेंड्स ऑन वेदर द रीडर वॉज एबल टू अंडरस्टैंड इट प्रॉपरली एंड ईजिली और नॉट. ठीक है. एम्फेसाइज ऑन शॉर्ट सेंटेंसेज बाई ब्रेकिंग द सेंटेंस एंड इकोनोमाइजिंग वर्ड्स यूसेज. छोटे छोटे सेंटेंस का इस्तेमाल करें और बहुत जार्गन वाले वर्ड्स का इस्तेमाल ना करें. एंड अवॉइड नीडलेस रिपीटिशन, एक ही बात को कई तरीके से बार बार कहने की कोई जरूरत नहीं है. ठीक है. तो सेंटेंस कंस्ट्रक्शन में वी हैव टू बी टेकिंग केयर ऑफ ऑल दीज एस्पेक्ट्स. सो थैंक यू, आज के लिए बस इतना ही.